इंडोनेशिया के जंगलों में सुमात्रन एलिफेंट्स का सर्वाइवल मुश्किल हो गया है। उनका हैबिटेट श्रिंक हो रहा है और डिजीजेस बढ़ रहे हैं। लेकिन वंतारा और अनंत अंबानी मिलकर इस कहानी को बदल रहे हैं। एलिफेंट हॉस्पिटल्स रिवाइव हो रहे हैं, ट्रीटमेंट फैसिलिटीज अपग्रेड हो रही हैं और लोकल वेट्स ट्रेन हो रहे हैं ताकि इंजरीज और ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट्स पर फास्ट रिस्पॉन्स किया जा सके। वंतारा और अनंत के इन एफर्ट्स से धीरे धीरे इंडोनेशिया के एलिफेंट सर्वाइवल की तरफ बढ़ रहे हैं, कम्युनिटीज स्ट्रॉन्ग हो रही हैं और वाइल्ड लाइफ का फ्यूचर भी सेफ हो रहा है।